Okay guys, want your attention for the next 15-20 minutes. बहुत बहुत शुक्रिया. आपसे मेरी गुजारिश है कि अगर आप यहाँ पर आ जाइएगा प्लीज. We're going to be starting now in the next 30 seconds. Hello, hi. Hi. And it's a privilege to be associated with one of the most explosive films of our times, which is releasing this Friday. और मैं अभी अगले 10 सेकंड में किसी को बहुत ज्यादा एम्बैरेस करने वाला हूँ. बार बार दिल ये आए, बार बार दिल ये गाए, तुम जियो हजारों साल, ए मेरी आरज़ू. 50 साल, 150 साल कम से कम. हैप्पी बर्थडे टाया, हैप्पी बर्थडे टाया, हैप्पी बर्थडे डियर तापसी, हैप्पी बर्थडे. जो कि पहली तारीख में था, ऑफ कोर्स. लोगों को बर्थडे पे फिल्म देता है, कोई हीरो का हार देता है. तुम्हें पूरा मुल्क मिल गया, सोचो पूरा मुल्क मिल गया तुम्हें. एंड वी वुड लाइक टू वेलकम Mr. Anubhav Sinha, please, the director of the film. Who is and responsible for the gift? Yes, absolutely. And Prateek Babbar. Yes, I'm looking at you, Chashme Vadur. What an interesting cycle from Chashme Vadur to Mul. With Rishi Kapoor se shuru kiya. Aur Rishi Kapoor. That's the common thing, right? Hai na? And what will have 360 degrees in terms of the film? Yeah, that is true. A variety in the spice of life, na? Yeah. From victim to lawyer. कोशिश करूंगी इम्पैक्ट उनके आस पास का हो जाए तो भाई हम बहुत सक्सेसफुल है. वही कोशिश करेंगे. एक वर्ड में आप ऋषि जी को डिस्क्राइब कीजिए. एंड इट्स सो अनकैनी, ईच ऑफ देम यूजेस दीस टू वर्ड्स, लवेबल. आपको कितना बोली किया ऋषि जी? मुझे नहीं बोली. मैंने उनको पहले दिन बता दिया, मैंने आपके चाचा जी के साथ काम किया हुआ है. अच्छा, तो मेरा ऐसा थोड़ा ग्रेजुएशन हो गया. फ्रॉम सच अ स्वीट लवेबल फिल्म लाइक तुम बिन टू सच एन एक्सप्लोसिव फिल्म लाइक मुल्क. Because we must acknowledge there is a very, very big religious divide in our country which has been swept under the carpet. Thanks for issues. No, I believe it. I believe it, and it's there for all to see. And generally, we sweep these issues. You know, community ki baat to fir bhi ho jati hai, but religion ko lekar, khas taur pe Hindu-Muslim, you know, relationships ko lekar, bahut kam filme bani hai. Why this? Why did you feel this is important? I wanted to say what I've said. Right? It was just exploding inside my chest. Yeah. There was no way I would not say it. Yeah. And thankfully one story happened which could accommodate things that I had to say. Yeah. And then I went ahead and I did it, you know, even at the risk of at times not being succinct and, you know, being verbose. But there are things that need to be said in words, so I said them in words. Yeah. Because your campaign... Bring it out. That was the idea behind getting elephant in the room in front. Prateek, also the fact that, you know, social media has polarized people even further and has given everyone that, you know, ki wo ek aap ek zariya hai jahan par aap apne dil khol kar baat kar sakte ho. All the hate, everything is coming out from all sides. So do you feel this this film in some ways is going to be like a catharsis for that? I hope so. I truly, truly hope so. I really hope so. But it will definitely resonate with everybody, you know. It will. There's no question about it. And it's a film about us, about our people, and about our surroundings, about the heartbreak, about the you know, the people being unfair. You know, it's about all of that. And you have a very dark character. I'm sure it would be resonating with a lot of. You've experienced a lot of darkness in your life, through your life, and now you must have found this film a very interesting way of, you know, putting it all into that. Sure, I didn't think of it in the beginning, but yeah. Then it just kind of organically happen, yeah. If I may say, and yes, very, very, very close to my heart, this character and this film, and the entire journey. Cake cutting, chaliye jaldi se, without wasting any more time.
chance. We're going to be embarrassing you even more. Yeah, please all. Kisne picture dekhi, kisne? Kisne dekhi. Photo bhai. Nice cake, Kasi. Photo bhai, dad ke bhi le sakte ho yaar. Pehla photo kar le, pehla photo kar le. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kapsi. Happy birthday to you. वीडियो के लिए अभी हट जाओ फोटोग्राफर आने बसा रह रहा था मैम एक बार सर वीडियो के लिए खिला दो जरा सर सर को खिला एक बार नाम नहीं काटूंगी ठीक है खिला दो जरा खिला तो नहीं नहीं अभी हम लोगों को नहीं मिला है ना फोटोग्राफर को मिला है अच्छा आप लोगों को मिला है हां नहीं वीडियो को नहीं मिला सर दोबारा खाना पड़ेगा सर आप पति वापस तब से थैंक यू अरे बस ना पिक्चर देखने वाले कल भाई लाइट लगाओ ना किसी के पास लाइट है कि नहीं अनुज आराम से देना तू जान दे तो डबल होगा अनुज जी ताप्सी दूसरी बार आपको आपके जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं थैंक यू और यकीनन आप मानती हैं अब तक जो खबर दिल्ली से आ रही है साइलेंस प्लीज वी आर डूइंग एन इंटरव्यू हियर प्लीज राजनीतिक खबरें आती हैं लेकिन बॉलीवुड को लेकर आपकी फिल्म को लेकर जो खबरें आ रही हैं बहुत पॉजिटिव नोट पे हैं लोग बहुत पसंद कर रहे हैं इनफैक्ट लोग ये कह रहे हैं कि हर हिंदुस्तानी को एक फिल्म ये फिल्म जरूर देखनी चाहिए जी हां डू यू थिंक हाफ द बैटल इज वॉन लोगों ने यू नो पसंद करना चालू कर दिया है क्रिटिक पसंद कर रहे हैं लोग सर क्या कहेंगे आप पक्का से क्या यही तो हम कह रहे थे ना शुरू से ये हर हिंदुस्तानी के लिए है पिक्चर पता नहीं क्यों लोग हमारे को बोल रहे थे कि ये एक प्रो और एंटी अ सेक्शन और प्रो अ सेक्शन हम शुरू से कह रहे थे ये इंडियंस के लिए पिक्चर है और सब हिंदुस्तानी इसको पसंद करेंगे फाइनली एटलीस्ट हमारे मुंह से नहीं तो एटलीस्ट क्रिटिक्स और बाकी जर्नलिस्ट के मुंह से सुनने को मिला तो अब तो विश्वास कर लें आई होप लोग हमारी बात पे और हाँ मेरे को तो बर्थडे गिफ्ट मिल गया मेरा कल तो मैं तो बहुत खुश हूँ और क्या रिस्पॉन्स था क्योंकि दिल्ली में कल स्क्रीनिंग हुई
पत्रकारों से मिले होंगे, उनका क्या? नहीं, मैं पत्रकारों से नहीं मिला जी। उसके पहले कुछ गेस्ट की स्क्रीनिंग थी, उसमें मिला लोगों से, सबको बहुत अच्छी लगी यार। तो उस वक्त जब लोग तारीफ कर रहे होते हैं उसको स्टार नहीं बोल रहे होते हैं, पर जब मैं दिल्ली से 10:30 की फ्लाइट लेके रात को करीब 12:30-1 बजे लैंड हुआ इधर, तो सागर मेरे पीछे खड़ा था, सागर मेरा ईपी है, तो उसने बोला सर रिव्यूज़ तो बहुत कमाल हैं। उसके फ़ोन पे मेरी बैटरी ख़त्म हो गई थी, तो फिर उसने मुझे एक एक करके रिव्यूज़ दिखाने शुरू किए, 5 स्टार 4 स्टार 4.5 स्टार। तो हमको पता चला कि क्योंकि उस वक्त बॉम्बे का भी प्रेस शो ख़त्म हो चुका था और दिल्ली का भी ख़त्म हो चुका था, तो रिव्यूज़ बहुत अच्छे आए, लोगों के बीच में जो बातचीत सुन रहा हूँ वो बहुत अच्छी है। अब लोग थिएटर तक जाएं और लोगों को इस फिल्म पसंद आए और लोग दूसरों को बोले जाके देखने को, जैसे आपने कहा कि सब हिंदुस्तानी को देखना चाहिए, तो हम शोर मचाते रहेंगे लगातार जब तक आप लोग थिएटर में नहीं जाते। यस, सारी फिल्में भूल जाओ, मुल्क देखिए। बिल्कुल नहीं, सारे दुनिया के सारे फिल्में भूल जाओ, हॉलीवुड की भी भूल जाओ यार, हॉलीवुड के सारे जितने पिक्चरें आ रहे हैं भूल जाओ, जाके मुल्क देखिए। नहीं, ऑन अ सीरियस नोट, एज यू कैन सी द रिस्पॉन्स आर सो पॉजिटिव, वी आर गेटिंग सच ग्रेट रिव्यूज, इतने अच्छे रिव्यूज मिले, 5-5 स्टार्स मिल रहे, बड़े बड़े क्रिटिक्स से 5-5 स्टार्स मिल रहे, तो ये बहुत बड़ी बात है हमारे लिए। इफ़ आई कैन नेम वन, मिस्टर सुभाष केजा हैज सेड दिस इज अ मस्ट वॉच फॉर एवरी इंडियन, हर एक हिंदुस्तानी को ये फिल्म देखनी ही चाहिए, ये रेजोनेट होगी सबके साथ। ये कहानी हमारे बारे में है, फिल्म रादर ये हमारे बारे में, हमारे हमारे लोगों के बारे में, हमारे हालातों के बारे में, और बिल्कुल मैं ये आई एब्सोल्युटली थिंक एवरीबॉडी नीड्स टू वॉच दिस फिल्म, every Indian needs to watch this film. Yes, Pratik, since your character was very dark and it was a challenging kind of stuff, to aisa hua tha ki shooting ke baad bhi kai baar aap you were in your character and someone needed yeah, you to bring you back, that's that somebody has mujhe na ye question pucha gaya hai, aur it's a bahut hi interesting thought hai, maine kabhi ye socha nahi, aur main you know I honestly I am not the best person to judge this, aur main yaar main film se film jump ho raha hu, main set se set मैं कूद रहा हूँ लिटरली, तो मैं मुझे समझ नहीं आ रहा है मैं क्या, मुझे मैं एक्चुअली उस कैरेक्टर में हूँ, मैं कहीं दूसरे कैरेक्टर में हूँ, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है। मुझे जब मैं घर जाता हूँ मुझे बस सोना होता है, बस ये मुझे समझ आता है, बहुत काम कर लिया सोना है। People love a good actor. Why not a good actor? Indeed for that, but still, just yes. Are you open up for such great character? Sure, absolutely. I don't want to be I mean that's what, if you want to call me a bad boy, why not call me one? I gracefully accept it and embrace it. But yes, I would love to play a great character. Yes, it should move me. You know, it should move me, and I think I should. Resonate with the character, absolutely. Why not? Great. Okay, तो आपसे और ताफी से जानना चाहूँगा, क्योंकि फिल्म बहुत sensitive मुद्दे पे है, बहुत sensitive इस मुद्दे को उठाती है, क्या आपको लगता है जिस तरह की फिल्म है, जिस तरह के पैगाम देने की कोशिश आपने की, जब भाईचारे की बात करते हैं, हिंदू मुसलमान की बात करते हैं, फिल्म को टैक्स फ्री होना चाहिए, you want the film to be tax free? बहुत अच्छी बात है अगर टैक्स फ्री हो जाए तो। मुझे एक्चुअली किसी क्रिटिक ने बोला कि मैं अपने रिव्यू में लिखने वाला हूँ, लिखा है शायद, लिख दिया है कि हाँ कहीं, तो मुझे ऐसे, मैं इतने सारे फ़ोन्स पे रहा हूँ कल से लेके आज तक ना, कि मैं सब सारे फ़ोन घुस गए हैं दूसरे के अंदर तो कहा कि टैक्स, मेरे तब तक दिमाग मेरे थॉट नहीं आया था, बट टैक्स हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि हामनी की बात करती है, क्योंकि भाईचारे की बात करती है, तो अब इसका फैसला कौन करता है मुझे मालूम नहीं है, तो जो भी करते हैं मैं उनसे आपकी बात उन तक पहुँचाता हूँ विद माई एंडोर्समेंट कि इसको टैक्स फ्री कर दिया जाए। जी हाँ ऑफकोर्स, ऐसा मतलब लगता तो है सब, मेरा बेसिकली आइडिया टैक्स फ्री जब बोले तो ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देख सके, अगर वो टैक्स फ्री करके हेल्प होगा ये होने में तो ऐसा हो जाए तो अच्छा लगेगा, बट हम भी यही चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें, सिर्फ बॉक्स ऑफिस ऑब्वियसली इट्स अ बिजनेस, इट विल हेल्प ऑल द इंडस्ट्री, बट मोर देन दैट इट विल हेल्प यू एंड मी फॉर लॉन्गर रन इन लाइफ आई फील। कितना रिलैक्स महसूस करते हैं कि फिल्म रिलीज हुई और लोगों ने कबूल किया,
यूए सर्टिफिकेट दिया यार, वो ऐसी वैसी लगी फिल्म ही नहीं है। अलग अलग किसी भी बात को लेकर, और डू यू एग्री विद दिस कि फिल्म मेकर या बॉलीवुड हमेशा सॉफ्ट टारगेट रहते हैं, कोई धर्मगुरु उठ के चले आते हैं, कोई पार्टी उठ के चली आती है पॉलिटिकल के, भाई आप ये करिए और ये ना करिए। हाँ, जिसको नाम कमाना होता है वो बॉलीवुड को गाली बकने लगता है, वो तो है, उस पर कोई डिस्कशन नहीं है। जिसको नाम कमाना है, जिसको ऐसा टीवी पे इंटरव्यू देना है, वो आ जाते हैं। वो चल भी रहा था, पर मैं उससे बिल्कुल भी परेशान नहीं था, क्योंकि मुझे मालूम था मैंने क्या फिल्म बनाई है। मैंने किसी के खिलाफत में फिल्म नहीं बनाई, मैं तो सिर्फ प्यार की फिल्म बनाई है। तो बीच बीच में मजाक में मैं कहता भी हूँ कि मुल्क इज़ अ लव स्टोरी बिटवीन हिंदूज एंड मुस्लिम्स। बट अनुभव सर, आपसे एक सवाल है, डोंट यू थिंक इट्स फिल्म मेकर स्टिल अ लॉन्ग वे टू गो, जहाँ पे वो अपनी कहानी बेझिझक विद फ्रीडम सुना सके, बता सके? क्योंकि जब भी कुछ होता है, लाइक उनके उनके अगर क्वेश्चन ऐड करें, विवाद सबसे पहले खड़े हो जाते हैं। सो व्हाट्स व्हाट्स इट, डू यू थिंक दैट डिस्कशन इज गुड ना? हां, विवाद विवाद मतलब बातचीत, एज लॉन्ग एज अच्छी बातचीत हो तो वो अच्छा है ना। इस किस्म के मुद्दे पर बातचीत नहीं करते हम लोग, हमने धारणाएं बना ली हैं, हमारे पूर्वाग्रह है, हमारे प्रेजुडिसेस हैं, और वो बहुत पुराने हैं, वेल सीमेंटेड इनसाइड आवर डीएनए। तो अगर हम बातचीत शुरू करेंगे तो फिर वो सीमेंट हिलेगा, थोड़ा सा हिलेगा ही, मतलब कोई चांस नहीं है कि ना हिले। आई होप सो, आई रियली होप सो, आई रियली होप सो। क्या सुनना चाहते हो तुम? वैसे मुझे ऐसा लग रहा है तुम्हारे सवाल में कुछ बात है, तुमको कुछ चाहिए। क्या चाहिए बोलो, किसको किसकी गाली देनी, किसकी बुराई करनी है? अरे यार, 1000 फिल्में बनती है साल में, हर हफ्ते दो दो तीन तीन फिल्में आएंगी। हम लोग दोस्त हैं, इरफान दोस्त हैं, अनिल दोस्त हैं, उनकी पिक्चर आ रही है, उनको शुभकामनाएं, तीन लोग साथ में पिक्चर आ सकती है, उसको लेके क्या कंट्रोवर्सी ढूंढ रहा है? ओके अनुज सर, मेरा आखिरी सवाल आपसे, जो सिनेमा आपने इससे पहले किया, ये बिल्कुल मुख्तलिफ, बिल्कुल अलग किया जो सिनेमा आप करते हैं? सत्यवचन, सत्यवचन। नहीं नहीं नहीं, पिक्चर बना रहा था, इमेज थोड़ी बना रहा था। वो कहानी अच्छी लगी, वो बात कहने की जरूरत महसूस हुई तो बना दी, और वो कहानी इस तरीके से बननी थी, 10 उस तरीके से बननी थी, रावण उस तरीके से बननी थी। हर फिल्म की, हर कहानी की का अपना परिधान होता है, उसके अपने कपड़े होते हैं, इस कहानी के ये कपड़े हैं। थैंक यू, प्लीज मूवी देखिए, प्लीज फिल्म देखिएगा। चलो लेट्स गो, थैंक यू, जय श्री राम।